सर्दियों में गरम गरम चीज़ें खाने का मन करता है। सर्दी से बचने का एक तरीका है गरम खाना। इसके लिए गरम मसालों और ताज़ी सब्जियों से बना हुआ सूप से बेहतर क्या हो सकता है। तो चलिए बनाते हैं वेजिटेबल सूप। इसके लिए हमें चाहिए सब्जियों के डंठल वाला भाग, अक्सर जो हम काट कर फेंक देते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है बीन्स, गाजर, हरा धनिया का स्टेम, एक छोटा प्याज, गोभी का डंठल और लौकी का डंठल। इनको मैंने साफ़ पानी से अच्छी तरह से धो लिया है। अब इनको मोटा मोटा काट लेंगे। इनसे वेजिटेबल स्टॉक तैयार करेंगे जिससे सूप बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगा। एक बर्तन में 1.5 लीटर पानी गर्म करेंगे। इसमें 4-5 लौंग डालेंगे, 15-16 काली मिर्च, एक बड़ी इलायची तोड़कर, एक टुकड़ा दालचीनी, एक तेज़पत्ता, 3-4 लहसुन की कलियां और एक अदरक का टुकड़ा कूट कर डालेंगे। अब इसमें सारी सब्जियां डालेंगे। 1/4 टीस्पून नमक डालकर इनको 1 लीटर पानी हो जाने तक बॉईल करेंगे। बॉईल होने पर सब्जियों और खड़े मसालों के फ्लेवर की खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। ये पानी डार्क हो गया है, बॉईल होकर कम भी हो गया है। अब इनको छान लेंगे। अब गार्निशिंग के लिए फ्राई नूडल तैयार करेंगे। पहले नूडल को बॉईल करेंगे। ये प्लेन हक्का नूडल के पैकेट का आधा है। पानी गर्म होने के बाद इसे पानी में डालेंगे। 1/4 टीस्पून नमक और थोड़ा ऑयल डालकर बॉईल करेंगे। ये बॉईल हो गए हैं। इनको पूरा गलाएंगे नहीं, ऐसे तोड़ने के बाद हल्का अंदर से हार्ड होना चाहिए। इसे छानकर अलग करेंगे। इसका सारा पानी निथरने के बाद इसमें 2 टीस्पून कॉर्नफ्लावर डालकर नूडल की कोटिंग करेंगे। अब इनको फ्राई करेंगे। एक पैन में ऑयल गरम करेंगे। ऑयल गरम हो गया है। अब इनको लाइट ब्राउन होने तक दोनों तरफ से फ्राई करेंगे। ऐसे ही सारे नूडल्स फ्राई कर निकाल लेंगे। फ्राई होने के बाद नूडल्स बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट लगते हैं। सारे नूडल्स फ्राई हो गए हैं। अब सूप के लिए सब्जियां फ्राई करेंगे। सब्जियां मैंने बारीक काट ली हैं। अब इनको फ्राई करेंगे। एक कढ़ाई में 1 टीस्पून ऑयल डालेंगे। 1 टेबलस्पून बटर डालकर गरम करेंगे। इसमें 1/2 टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। 1/2 टीस्पून बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे। कुछ सेकंड्स तक फ्राई करने के बाद बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। प्याज हल्का नरम होने के बाद बारीक कटा गाजर डालेंगे। बीन्स डालेंगे, पत्ता गोभी डालेंगे, शिमला मिर्च डालेंगे, कॉर्न डालेंगे। बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालकर 2 मिनट फ्राई करेंगे। मैंने ब्रोकली काटी है, इसे भी डालकर फ्राई करेंगे। सब्जियों को हाई हीट पर चलाते हुए पकाना है। सब्जियां फ्राई हो चुकी हैं। इनका कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब इसमें 1/2 टीस्पून काली मिर्च पाउडर डालेंगे। स्वादानुसार नमक डालेंगे। मिक्स कर लेंगे। अब इसमें वेजिटेबल स्टॉक डालकर बॉईल करेंगे। सूप को गाढ़ा करने के लिए एक कटोरी में 2 टीस्पून कॉर्नफ्लावर लेंगे। थोड़ा पानी डालकर घोल तैयार करेंगे। सूप में जितना भी झाग है इसे सारा निकाल लेंगे। अब एक हाथ से थोड़ा थोड़ा कॉर्नफ्लावर का घोल डालकर दूसरे हाथ से सूप को चलाते रहेंगे। ऐसे सूप में कॉर्नफ्लावर की गांठ नहीं पड़ेंगी। जितना गाढ़ा सूप चाहिए उतना घोल डालकर लगभग 2 मिनट तक बॉईल करेंगे। इसमें लगभग 2 छोटे चम्मच नींबू का रस डालेंगे। सूप तैयार है। सूप बाउल में डालकर थोड़े बारीक कटे हुए हरे प्याज के पत्ते डालेंगे। ऊपर से फ्राई नूडल्स डालकर सर्व करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट में बताइए रेसिपी कैसी लगी। तब तक खुश रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।